फाइनली साथियों, यहाँ पर एसएससी ने आपकी आवाज को सुना है और जो 18 जनवरी का जिनका सीजीएल मेंस का टाइपिंग टेस्ट हुआ था और जो उसमें बच्चों को परेशानी आई थी स्क्रोलिंग की, कीवर्ड्स जो थे ज़्यादा दिए हुए थे, इस वजह से बच्चों का टाइपिंग टेस्ट अच्छा नहीं हुआ था। तो उस परेशानी को एसएससी ने आपकी हल कर दी है। अब उन बच्चों का टाइपिंग टेस्ट कैंसिल कर दिया गया है और दोबारा से जो टाइपिंग टेस्ट है वो 31 जनवरी को आपका कंडक्ट कराया जाएगा। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद साथियों।